बैक टू माय चैनल। सो गाइज़, अभी मुझे ये रिसीव हुआ है जो कि मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था और ये भी मुझे मिल गया है। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है मुझे, मैंने क्या ऑर्डर किया था। तो चलो फटाफट से इसको खोलते हैं। तो ये मैंने अपने बेटे के लिए मंगाया था। और आजकल वो ना पिकाचू बहुत देख रहा है, होता है ना जब बच्चे कोई भी कार्टून देखते हैं तो फिर उनकी डिमांड वही हो जाती है ना। है ना, होता है ना कि बच्चे जब भी कोई भी कार्टून देखते हैं ना तो फिर उनकी डिमांड हो जाती है, मम्मा मुझे ऐसा ही चाहिए, मम्मा मुझे सिंचैन चाहिए, मम्मा मुझे डोरेमोन चाहिए, मम्मा मुझे पिकाचू चाहिए, है ना। तो बच्चों की डिमांड यही हो जाती है। तो अभी वो इस टाइम देख रहा है पिकाचू, बहुत ज़्यादा देखता है। तो उस बोला मम्मा मुझे पिकाचू वाला बैग चाहिए। मैंने कहा ठीक है। तो मैंने ये उसके लिए ऑर्डर किया था अमेज़ॉन से। और चलिए देखते हैं कैसा आया ये। बहुत अच्छे से पैकिंग की गई है इसकी। तो वाह, अच्छा है, साइज काफ़ी अच्छा है। और इसका कपड़ा जो है ना बहुत ही हल्का है। और इसका अस्तर भी जो अंदर लगा हुआ है वो भी बहुत हल्का है। लेकिन हाँ, प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक है ये। और वैसे भी बच्चे बस 2 से 3 बार लेते हैं, उसके बाद उनको फिर से नया चाहिए होता है ना। तो प्राइस के हिसाब से ठीक है। बाकी इसका साइज मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, काफ़ी सामान भी इसमें आ सकता है। मुझे वैसे जब मैं इसको ऑर्डर कर रही थी ना तो मुझे लगा कि साइज इसका छोटा है, लेकिन नहीं, साइज इसका बहुत ही अच्छा है। देखिए इतना बड़ा साइज है इसका। आराम से बच्चे अपना खाने पीने का कुरकुरे, चिप्स वगैरह, चॉकलेट सब कुछ इसमें रख सकते हैं। और जो इसका ये कपड़ा है ये भी हल्का है, काफ़ी हल्का है। और इसके ऊपर से 2 ये बने हुए हैं और यहाँ पे पिकाचू लिखा हुआ है। और बाकी इसका फेस बना हुआ है, पीछे की इसके बेल्ट भी ठीक है। तो ठीक है, कुल मिलाकर अच्छा आया है। साइज, सबसे अच्छी बात है कि साइज काफ़ी अच्छा है, भले ही हल्का है पर साइज इसका अच्छा है। तो ठीक है। अभी स्कूल से आएगा ना तो उसको मैं दिखाऊंगी तो बड़ा खुश हो जाएगा। बाकी इसमें 2 जिप है, एक आगे जिप दी गई है, एक पीछे, तक काफ़ी है बच्चों के लिए। और इसकी जो ये वाली जिप है ना, ठीक है, सॉफ्ट है, आराम से खुल रही है, आराम से बंद हो रही है। Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I
got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like. तो आज हम सिर्फ दाल चावल ही खाएंगे और कुछ भी नहीं बनाएंगे, क्योंकि जुकाम ने मुझे पागल कर रखा है। तो आज मैं कुछ भी नहीं बनाऊंगी, बस दाल चावल ही आज हम लोग खाएंगे। वैसे दाल चावल भी अच्छा लगता है ना, सलाद हो साथ में, दाल चावल हो साथ में, अचार हो तो अच्छा लगता है। सब्जी बनाए या ना बनाए तो बस दाल चावल ही खा लेंगे हम लोग। और क्योंकि मेरा बिल्कुल भी आज मन नहीं कर रहा है खाना पीना बनाने का, बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। और अभी मैं स्कूल भी मुझे लेने जाना है अभी को, तो फिर मैं स्कूल से आऊँगी, तब तक हमारा खाना बना हुआ रहेगा, तो फिर हम लोग खा लेंगे। और दिवाली भी आ गई, दिवाली की सफाई करनी है, लेकिन मेरा शरीर काम नहीं कर रहा है, बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है कि दिवाली की सफाई कैसे होगी समझ ही नहीं आ रही है, क्योंकि बहुत टाइम लगेगा। और अभी इधर भी हम लोगों को एक ट्रिप पर भी जाना है, देखते हैं कैसे होती है सफाई। वैसे बीच बीच में मैं सफाई करती रहती थी, ज़रूरत नहीं है हमें सफाई करने की, मैं करती ही रहती हूँ। हाँ, किचन की बस मुझे करनी है, तो एक दिन मैं किचन की सफाई कर लूँगी, टाइम निकालना पड़ेगा एक दिन, तो बस किचन की सफाई मैं करूँगी, क्योंकि दिवाली में ये भी ज़रूरी होता है ना, सफाई करना। तो ऐसा होता है ना कि अगर हमारी तबीयत सही नहीं है तो हमारा कुछ भी काम करने में मन नहीं लगेगा, हमारा अगर कैसा भी पड़ा रहे नहीं मन करता है करने का। वही अगर तबीयत ठीक रहती है तो फिर हम कितने भी काम कर सकते हैं, सारी चीज़ें अच्छे से कर सकते हैं, है ना, हो जाता है ऐसा। तो अभी मैं थोड़ा सा रेस्ट करती हूँ और उसके बाद आपसे मिलती हूँ। थोड़ी देर में रेस्ट कर पाई तो याद आया कि अरे मैं दाल चावल गैस पर चढ़ा कर आई हूँ, तो दौड़ी दौड़ी आई तो देखा हाँ चावल हमारा सही सलामत है, जला नहीं। अक्सर होता है मुझसे चावल जल जाता है, कभी मैं किसी काम में लग जाती हूँ या फिर मैं सो जाती हूँ बीच में, तो फिर चावल मेरा जल जाता है। जब मैं आकर देखती हूँ तो देखती हूँ अरे चावल तो पूरे जल गए, लेकिन खैरियत है कि आज चावल हमारा बच गया, जला नहीं है। तो जल्दी से मैं आई, बस थोड़ी देर ही मैं लेट पाई थी और बस मुझे याद आ गया कि दाल चावल को मैं गैस पर चढ़ा के आई हूँ। दौड़ी दौड़ी आई तो देखा चावल सही सलामत है, तो चावल का पानी मैंने जो है वो निकाल दिया है। और मैं इसी तरह से मार निकाल के चावल बनाती हूँ। इससे क्या होता है कि जो मोटापा नहीं बढ़ता है, इससे बहुत से लोगों को चावल खाने से मोटापा बढ़ जाता है ना, तो इस तरह से चावल बनाएंगे हम तो मोटापा नहीं बढ़ेगा, क्योंकि इसका मार जो होगा वो सारा निकल जाएगा। मैं अक्सर इसी तरह से चावल बनाती हूँ, मुझे इसी तरह से पसंद है चावल। दाल भी बन गई है, यहाँ पर चावल भी बन गया है। तो किस किस को दाल चावल पसंद है मुझे कमेंट करके बताइएगा। मुझे तो पसंद है दाल चावल, मेरे बेटे को पसंद नहीं है, बिल्कुल भी दाल चावल नहीं पसंद है उसको, बिल्कुल भी। जिस दिन मैं दाल बना देती हूँ ना, कहता है मम्मी मैं दाल नहीं खाऊंगा, मम्मी मैं दाल नहीं खाऊंगा, मतलब ऐसे रोता है, मम्मी प्लीज़ मुझे दाल मत खिलाओ। लेकिन मैं खिलाती हूँ, क्योंकि दाल भी जरूरी है, खिलाना है ना, क्योंकि अभी नहीं खिलाएंगे हम तो फिर बड़ा होकर भी फिर बिल्कुल भी नहीं खाएगा। तो आज उसको भी मैं दाल चावल खिलाऊँगी, बाकी सलाद बना दूँगी। और दाल भी बन गई है हमारी और चावल भी बन गया है। किस किस को दाल चावल पसंद है मुझे कमेंट करके बताइए, और कौन कौन दाल चावल से ही काम चला सकता है। मैं तो चला लेती हूँ दाल चावल से काम। और आज मैंने ज़्यादा अच्छे से क्लीनिंग भी नहीं की है, बस ऐसे ही कर लिए थोड़ी बहुत, बस ऐसे ही करें। मैंने कहा ठीक है यार, कभी कभी हो जाता है ऐसा। गुड मॉर्निंग। और कल ब्लॉग मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई थी, मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, तो मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई। तो अभी मॉर्निंग हो गई है और मैंने सोचा चलो आज ये वाला ब्लॉग मैं ख़त्म कर देती हूँ। तो गाइज़ अभी मैं करने वाली हूँ हेयर कलर, ये वाला ये है गोदरेज का एक्सपर्ट बर्गंडी कलर है ये, तो इसको मैं करने वाली हूँ। तो मैंने सोचा चलो ब्लॉग में भी आपके साथ शेयर कर देते हैं। तो अभी को मैंने स्कूल भेज दिया है और बाकी यहाँ पर सब काम ऐसे ही पड़ा हुआ है, क्योंकि अभी सुबह का टाइम हो रहा है, 7 बजा हुआ है। और मैंने सोचा कि मैं हेयर कलर कर लूँ, कलर भी करना है मुझे, तो कलर करके तब मैं नहाऊँगी। और बहुत ही ज़्यादा हेयर जो है मेरा बेकार सा हो रहा है, तो फिर ये कलर करूँगी मैं अभी। तो चलो इसको फटाफट से मिक्स करते हैं, इसको भी हम मिक्स करने वाले हैं। कैसे करते हैं आप लोग ज़रूर देखिएगा। इसमें 2 ये पाउच निकलते हैं इस तरह से, एक में डेवलपर होता है, दूसरा क्रीम होती है, ये इस तरह से ये होता है। तो अभी हम इन दोनों को मिक्स करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये लिया है ब्रश, हेयर ब्रश, और चलिए इसको मिक्स करते हैं।
मैं यहीं पर बैठ जाती हूँ। ये मैंने निकाली है क्रीम ये नहीं, ये डेवलपर है, ये निकाल लिया है। अब हम इसमें मिक्स करते हैं ये वाली क्रीम। और अभी घर के कोई भी काम नहीं हुए हैं मेरे। अरे ये कैसा कलर है इसमें? ये डेवलपर जो निकला है वो ग्रीन कलर का निकला है। ये ऐसा तो ये नहीं होता है। ओ ये एलोवेरा वाला है इसलिए ये ग्रीन है। वही मैं सोचूं कि ग्रीन तो नहीं निकलता है, ट्रांसपेरेंट जैसा निकलता है, लेकिन इसमें एलोवेरा मिक्स है इसलिए ये ग्रीन जैसा निकल रहा है। तो इसको मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ, एलोवेरा वाला ये। देखते हैं कैसा रिजल्ट आता है इसका। तो ये निकाल लिया है मैंने, देखिए ये दोनों चीज़, और इसको हम अच्छे से अभी मिक्स करते हैं। और ये कलर बहुत ही प्यारा सा लग रहा है, देखिए अंगूरी कलर जैसा बन गया है ये। हाँ, तो इसको भी मिक्स करते हैं। ये कलर चेंज होता जा रहा है। तो देखिए इसका जो कलर है ना वो बिल्कुल चेंज हो गया, ग्रीन जैसा था पहले, है ना। मैं पहली बार इसको यूज़ कर रही थी तो फिर मैंने कहा ये ग्रीन जैसा क्यों निकल आया। जब मैंने देखा कि हाँ इसमें एलोवेरा है इसलिए ये ग्रीन हुआ है, और इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। और सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने बालों को अच्छे से सुलझा लेना है। और मैंने भी अपने बालों को अच्छे से सुलझा लिया है। अब हम हेयर कलर लगाना शुरू करते हैं, और आगे की तरफ ही मैं लगाऊंगी। ये आगे हिस्से में, पीछे के हिस्से में बालों कलर नहीं लगाऊंगी, क्योंकि पीछे जो है वो मेरा बाल ठीक है, आगे से ही थोड़ा सा ख़राब हो गया है, तो आगे ही हम कलर को लगा लेते हैं। और यहाँ पर मेरे बालों में जो कलर है वो लग गया है पूरे में, अच्छे से मैंने लगा लिया है। तो फटाफट से हम डस्टिंग करते हैं घर की, और क्योंकि अभी घर मेरा पूरा ऐसे ही फैला हुआ, फटाफट से हम डस्टिंग करते हैं। और तब तक मेरा कलर जो है वो भी सूख जाएगा हल्का सा। बस हम इसको 40 मिनट अपने हेयर पर लगाए रहेंगे, उसके बाद हम अपने बालों को धुल लेंगे। तब तक मेरे और सारे काम भी हो जाए। सुबह ना मैं ऐसे ही करती हूँ, अगर मुझे मेहंदी लगाना होता है, कलर लगाना होता है, कुछ भी करना होता है बालों में, जैसे मास्क वगैरह लगाना होता है, तो अक्सर मैं सुबह ही लगाती हूँ, क्योंकि सुबह लगा लेती हूँ, फिर मैं घर के काम कर लेती हूँ। तो ऐसे क्या होता है, मुझे उलझन नहीं होती है, क्योंकि मुझे उलझन बहुत होती है। इस तरह से मैं कुछ भी लगाती हूँ तो मुझे उलझन बहुत होती है अगर मैं फ्री हूँ तो। और अगर इस तरह से काम में लगे रहेंगे ना तो फिर मुझे याद नहीं रहेगा हाँ मेरे बालों में कुछ लगा है, और हमारा फिर दोनों काम हो जाते हैं इसी तरह से। तो अभी अपने बालों को हम सूखने देते हैं, और उसके बाद अपने बालों को धुलकर फिर आपको दिखाते हैं। Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the... So guys, देखिए मैंने बालों को धुल दिया है। देखिए बहुत ही अच्छे से कलर जो है पूरे बालों में हो गया, और कलर भी जो इसका आया है बहुत ही प्यारा सा आया। देखिए बरगंडी कलर मैंने किया है और बहुत ही अच्छा सा कलर आया है मेरे बालों में। और पहली बार मैंने एलोवेरा वाला यूज़ किया है, और खुशबू तो इसकी अभी तक आ रही है। मैंने अपने हेयर को अच्छे से धुल भी लिया है और उसके बाद मेरे बाल सूख भी गए हैं, लेकिन जो खुशबू है ना वो अभी तक आ रही है मेरे बालों, और एक साइन जैसी लग रही है ना। तो ये कलर अच्छा लगा मुझे गोदरेज का था ये, गोदरेज का एलोवेरा वाला था बरगंडी कलर, बहुत ही प्यारा था। 4.16 ऐसी कुछ था, मुझे इतना याद नहीं है, और पैकेट भी मैंने इतने ध्यान से नहीं देखा था तो मुझे याद इतना नहीं है। 4.16 ऐसी कुछ था इसका जो शेड नंबर था, तो उस तरह से था। तो गाइज़, और मेरे घर के भी सारे काम हो चुके हैं, पूजा भी हो गई है, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया ना अपनी माता रानी को, तो घर की पूजा भी हो गई है, क्लीनिंग भी हो गई, सारे काम हो गए हैं। और बस हमारा आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं, और जल्दी मिलते हैं आपसे नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।